कहानी नाक का कमाल। एक दिन सुपर हीरो स्कूल में एक लड़का ऑडिशन देने आया। जजों ने पूछा, तुम्हारी सुपर पावर क्या है? लड़का बोला, मैं अपनी नाक से आवाज निकालकर चीजें उड़ा सकता हूं। जज हंस पड़े, यह कोई ताकत है? दिखाओ। लड़के ने नाक जोर से सिकोड़ी और छिंक, जज का विग उड़ गया, मेज उलट गई और दरवाजा खुद बंद हो गया। जजों ने हैरत से देखा और एक ने कहा, यह नाक वाकई खतरनाक है। सिलेक्ट